ये टर्की बर्ड्स कबर के गोल गोल चक्कर लगाकर हमें क्या बताना चाहते हैं, या फिर इनके मामलात ही कुछ ऐसे हैं। असल में ये सिर्फ कबर ही नहीं बल्कि किसी भी जगह के गोल गोल चक्कर लगाने लग जाते हैं। और ये ऐसे गोल गोल चक्कर तभी लगाते हैं जब इन्हें सामने वाले पर शक हो। उसे डराने के चक्कर में खुद गोल गोल चक्कर लगाते रहते हैं। हकीकतन ये भी डरे होते हैं और सामने वाला भी डर जाता है। खैर, खुद को बचाने के लिए टर्की बर्ड जो तरकीब लगाते हैं, इसके बारे में आप क्या सोचते हैं ये कमेंट में जरूर से बताइएगा। और ऐसे इंटरेस्टिंग फैक्ट्स के लिए अभी टेक वाले दोस्त को फॉलो कर लो यार।